श्री हनुमान चालीसा अर्थ सहित प्रारंभ। श्री गुरु चरण सरोज रज निज मन मुकुर सुधार, बरनौ रघुबर बिमल जसो जो दायक फल चार। श्री गुरु के चरण कमलों की धूल से मन दर्पण को पवित्र कर, मैं धर्म अर्थात फलों को देने वाले श्री रघुवीर के निर्मल यश का वर्णन करता हूँ। बुद्धिहीन तनु जान के सुमिरो पवन कुमार, बल बुद्धि विद्या देह मोहे हरहु क्लेश विकार। हे पवन पुत्र, मैं बुद्धिहीन आपका स्मरण करता हूँ, मुझे आप बल सद्बुद्धि एवं ज्ञान दीजिए तथा मेरे दुखों व दोषों का नाश कीजिए। जय हनुमान ज्ञान गुण सागर, जय कपीश तेहु लोक उजागर। हे हनुमान आपकी जय हो, आप ज्ञान गुण सागर हैं। हे कपीश्वर, तुम तीनों लोकों में आपकी कीर्ति प्रकट है। राम दूत अतुलित बल धामा, अंजन पुत्र पवन सुत नामा। हे पवन सुत अंजनी नंदन श्री राम के दूत, इस संसार में आपके समान कोई दूसरा बलवान नहीं है। महावीर विक्रम बजरंगी, कुमति निवार सुमति के संगी। हे बजरंगी, आप महावीर पराक्रमी हैं, आप दुर्बुद्धि को दूर करते हैं और अच्छी बुद्धि वालों के सहायक हैं। कंचन बरन विराज सुवेशा, कानन कुंडल कुंचित केसा। आपका कंचन जैसा रंग है, आप सुंदर वस्त्रों से तथा कानों में कुंडल और घुंघराले बालों से सुशोभित हैं। हाथ वज्र और ध्वजा विराजे, कांधे मूज जनेऊ साजे। आपके हाथों में वज्र और ध्वजा हैं तथा आपके कंधे पर मूज का जनेऊ आपकी शोभा को बढ़ा रहा है। शंकर सुवन केसरी नंदन, तेज प्रताप महाजगवंदन। हे शंकर के अवतार, हे केसरी नंदन, आपके पराक्रम और महान यश की सारे संसार में वंदना होती है। विद्यावान गुणी अति चातुर, राम काज करवे को आतुर। आप अत्यंत चतुर विद्यावान और गुणवान हैं, भगवान श्री राम के कार्य करने को आप सदा आतुर रहते हैं। प्रभु चरित्र सुनिवे को रसिया, राम लखन सीता मन बसिया। आप श्री राम की महिमा सुनने में आनंद रस लेते हैं, प्रभु राम सीता व लक्ष्मण सहित आपके हृदय में बसते हैं। सूक्ष्म रूप धर सिय दिखावा, विकट रूप धर लंक जरावा। आपने अति छोटा रूप धारण कर माता सीता को दिखाया तथा भयंकर रूप धारण कर रावण की लंका जलाई। भीम रूप धरे असुर सहारे, रामचंद्र जी के काज शमारे। आपने भयंकर रूप धारण कर राक्षसों को मारा और भगवान राम के उद्देश्यों को सफल बनाने में सहयोग दिया। लाए संजीवन लखन जियाए, श्री रघुवीर हर से उर लाए। आपने संजीवनी लाकर लक्ष्मण जी को जीवन दान दिया, अतः श्री राम ने हर्षित होकर आपको हृदय से लगा लिया। रघुपति कीनी बहुत बड़ाए, तुम मम प्रिय भरत हैं सम भाई। हे अंजनी नंदन, भगवान श्री राम ने आपकी बहुत प्रशंसा की और कहा कि तुम मुझे भरत जैसे प्यारे हो। सहस बदन तुम्हारो यश गावें, अस कहे श्रीपति कंठ लगावें। हजारों मुख तुम्हारा यश गाए, यह कहकर श्री रामचंद्र जी ने आपको अपने हृदय से लगा लिया। सनकादिक ब्रह्मादि मुनीषा, नारद सारद सहित अहीशा।
सनत सनातन सनक सनंदन आदि मुनि ब्रह्मा आदि देवता एवं शेष नाग जी सभी आपका गुणगान करते हैं। तुम उपकार सुग्रीव हि कीना राम मिलाए राज पद दीना। आपने सुग्रीव का रामचंद्र जी से मेल कराकर उन पर उपकार किया, उन्हें राजा बनवा दिया। जम कुबेर दिगपाल जहाँ ते कवि गोविंद कह सके कहाँ ते। यम कुबेर दिगपाल कवि और विद्वान कोई भी आपके यश का पूरी तरह वर्णन नहीं कर सकते। तुमरो मंत्र विभीषण माना लंकेश्वर भय सब जग जाना। आपके परामर्श को विभीषण ने माना, जिसके फलस्वरूप वे लंका के राजा बने, इसको सारा संसार जानता है। जुग सहस्र योजन पर भानु ले ल्योता है मधुर फल जानु। हजारों योजन दूर जहाँ पहुँचने में हजारों युग लगे, उस सूर्य को आपने मीठा फल समझकर निगल लिया। प्रभ मुद्रिका मेले मुख माही जलधि लांघ गए अचरज नाही। भगवान राम द्वारा दी गई अंगूठी मुँह में रखकर आपने समुद्र को लांघा, पर यह आपके लिए कोई आश्चर्य नहीं है। दुर्गम काज जगत के जेते सुगम अनुग्रह तुम रेते ते। संसार के जितने भी कठिन से कठिन काम हैं, वे सब आपकी कृपा से सहज और सुलभ हो जाते हैं। राम द्वारे तुम रखवारे होतन आज्ञा बिनु पैसारे। आप श्री रामचंद्र जी के महल के द्वार के रखवाले हैं, आपकी आज्ञा के बिना वहाँ कोई प्रवेश नहीं कर सकता। सब सुखल है तुम्हारी सरना तुम रक्षक काहू को डरना। आपकी शरण में आने वाले व्यक्ति को सभी सुख प्राप्त हो जाते हैं और उन्हें किसी प्रकार का डर नहीं रहता। आपन तेज संभारो आप तीनों लोक हांकते कांपे। अपने बेग को केवल आप ही सह सकते हैं, आपकी सिंह गर्जना से तीनों लोकों के प्राणी कांप जाते हैं। भूत पिशाच निकट नहीं आवे महावीर जब नाम सुनावे। जो आपके महावीर नाम का जप करता है, भूत पिशाच जैसे दुष्ट आत्माएं उसके पास नहीं आ सकती। नास रोग हरे सब पीरा जपत निरंतर हनुमत वीरा। हे वीर हनुमान जी, आपके नाम का निरंतर जप करने से समस्त रोग और सभी कष्ट दूर हो जाते हैं। संकट ते हनुमान छुड़ावे मन क्रम वचन ध्यान जोलावे। जो मन क्रम वचन से आपका ध्यान करता है, हे हनुमान, आप उनको दुख संकटों से छुड़ा लेते हैं। सब पर राम तपस्वी राजा तिनके काज सकल तुम साजा। राजा श्री रामचंद्र जी विश्व में सर्वश्रेष्ठ और तपस्वी राजा हैं, उनके सभी कार्यों को आपने पूर्ण कर दिया। और मनोरथ जो कोई लावे सोई अमित जीवन फल पावे। जो कोई भी भक्त आपका सुमिरन करता है, उसके सभी मनोरथ आपकी कृपा से तुरंत पूर्ण हो जाते हैं। चारों जुग पर ताप तुम्हारा है पर सिद्ध जगत उजियारा। हे राम भक्त, आपका यश चारों युगों में विद्यमान है। संपूर्ण संसार में आपकी कीर्ति प्रकाशमान है। साधु संत के तुम रखवारे असुर निकंदन राम दुलारे। हे श्री राम के दुलारे हनुमान जी, आप साधु संत सज्जन और धर्म की रक्षा करते हैं, असुरों का सर्वनाश करते हैं।
अष्ट सिद्धि नव निधि के दाता असवर दीन जानकी माता। माता श्री जानकी जी के वर स्वरूप आप किसी भी भक्त को आठों सिद्धियां और नौ निधियां दे सकते हैं। राम रसायन तुम्हारे पासा सदा रहो रघुपति के दासा। आप सदैव श्री हनुमान जी की शरण में रहते हैं, इसलिए आपके पास असाध्य रोगों की औषधि राम नाम है। तुम्हारे भजन राम को पावै जन्म जन्म के दुख विसरावै। आपका भजन करने वाले को श्री राम के दर्शन होते हैं और उनके जन्म जन्मांतर के दुख दूर हो जाते हैं। अंतकाल रघुवर पुर जाए जहाँ जन्म हर भक्त कहाई। आपको भजने वाले प्राणी अंत में श्री राम के धाम जाते हैं और मृतलोक में जन्म लेकर हर भक्त कहलाते हैं। और देवता चित्तन धरई हनुमत से ये सर्व सुख करई। जो सच्चे मन से आपकी सेवा करते हैं उसे सभी सुख प्राप्त होते हैं, वह किसी और देवता को फिर क्यों पूजे। संकट कट मिटे सब पीरा जो सुमिरै हनुमत बलवीरा। हे बलवीर हनुमान जी, जो मात्र आपका स्मरण करता है उसके सब संकट और पीड़ाएं मिट जाती हैं। जय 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 हनुमान गुसाई कृपा करहु गुरुदेव की नाई। हे वीर हनुमान जी, आपकी सदा जय हो जय हो जय हो। आप मुझ पर श्री गुरु जी के समान कृपा कीजिए। जो सतवार पाठ कर कोई छूटे बंदे महा सुख होई। जो प्रतिदिन इस हनुमान चालीसा का 100 बार पाठ करेगा वह समस्त बंधनों से छूटकर परम सुखी हो जाएगा। जो यह पढ़े हनुमान चालीसा हो ये सिद्धि साखी गौरीसा। गौरीपत भगवान शिव साक्षी हैं कि जो इस हनुमान चालीसा को पढ़ेगा उसे अवश्य सिद्धि प्राप्त होगी। तुलसीदास सदा हर चेरा की जय नाथ हृदय महडेरा। हे मेरे नाथ हनुमान जी, तुलसीदास सदा ही श्री राम का दास है, अतः आप उसके हृदय में सदा निवास कीजिए। पवन तनय संकट हरण मंगल मूरति रूप राम लखन सीता सहित हृदय बसहु सुर भूप। बोलो सिया राम चंद्र की जय। हे पवन पुत्र, आप संकट हरण और मंगल रूप है, आप श्री राम जानकी एवं लक्ष्मण जी सहित मेरे हृदय में निवास करें। बोलो हनुमान जी की जय। जय श्री राम जय जय श्री राम। बजरंग बली की जय।